चराते थे, गऊ चराते हुए और इसी वक्त बैठ के बंसी बजाया करते थे। और जब गऊ को बुलाने होता था तो भगवान श्री के इसी वक्त बैठ के बंसी बजाया करते थे और सारी गऊ जो है आवाज़ सुन के बंसी की सारी गऊ यहाँ आ जाती थी, इसी में बैठ जाती थी। मैया मैं नहीं माखन खाऊं, चार पहाड़ बंसी पर भटके हों, सांझ भय घर वापस आयो। तो भगवान श्री के चार पहाड़ यहीं रहते थे और यहीं पे भोजन प्रसाद भी पाया करते थे। बाल भोग जो साथ में लाते थे। भोजन प्रसाद यहीं पाया करते थे, बाल भोग साथ में। और यहाँ पर ये सामने आपको जमुना जी है, जमुना किनारे जो है उस पार एक राक्षस था, उसका नाम बकासुर था, जो यहाँ उसका कहा वध हुआ, उसका वध हुआ है यहाँ पे। और यहाँ जो है शरद पूर्णिमा के दिन महाराज यही हुआ, जो 108 गोपी साथ में भगवान श्री कृष्ण ने अनेक प्रकार की लीला किया और भगवान श्री कृष्ण उनको ज्ञानवर्धक शिक्षा दिया। और यहाँ पे जो है इसके नीचे आप गोपाल साधना का पार्क करते हैं, जिससे उसको कई पाप नष्ट हो जाते हैं। जिसके नीचे माला